दोस्तों नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का। ये डिस्कवर बाइक है। इसमें दोस्तों प्रॉब्लम ये है, चाबी को ऑन करेंगे और बाइक को स्टार्ट करेंगे, उसके बाद इंजन का साउंड सुनाएंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, कुछ इंजन का साउंड आप सुन सकते हैं दोस्तों। सही करने के लिए बाइक को बंद करेंगे और ये ऊपर का कवर खोलेंगे। चारों बोल्ट खोल दिए हैं पहले से। तो दोस्तों ये केम रॉकर है, ये दोनों बोल्ट ढीले कर लेने हैं और उसके बाद मिला देना है। तो इसकी जो आवाज़ आ रही है इंजन से, ऐसे रॉकर को मिला देना है। और दोस्तों ये केम रॉकर को मैंने मिलाया है और ये कवर को लगाएंगे फिर और बाइक को स्टार्ट करेंगे। फिर इसका देखेंगे साउंड। तो ये देखिए दोस्तों, सही हो गया है साउंड अब इसका। तो इस तरह की आवाज़ आने लगे तो ऐसे मिला सकते हैं और आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं।